राधे राधे सभी को। और कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि आप दोस्तों सही होंगे। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं, बहुत से लोगों को हो जाती है जो बीमारी, उसका नाम है खांसी। खांसी से बहुत लोग परेशान रहते हैं और खांसी का बहुत ही सरल एवं आयुर्वेदिक हमारे पास उपचार है, वो भी कम मात्रा में। करना क्या है आपको, ये हम आपको ज़रूर बताएंगे अपनी वीडियो में। अगर आप हमारे वीडियो में नए हैं या हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप फॉलो कीजिए और लाइक और कमेंट कीजिए। तो हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं खांसी की। खांसी एक बहुत ही, कहते हैं कि जानलेवा होती है बीमारी। खांसे उल्टियाँ भी आ जाती हैं। तो खांसी के लिए हमारे पास जो दवाई है वो है एक आयुर्वेदिक। आपको करना क्या है कि आपको एक नींबू लेना है और नींबू को लेकर के आप उसको दो भागों में बीच से काटिए। दो बराबर भागों में काटने के बाद आपको उस नींबू को गैस पर हल्की आंच पर आपको सेकना है और सेक करके आप उस पर काला नमक लगा करके और आप उसको यूज कीजिए। कहने का मतलब ये है कि चाटिए उसको। तो दोस्तों, आपको कैसी भी खांसी हो, या कफ वाली खांसी हो, या मियादी खांसी हो, या काली खांसी हो, हर खांसी में आपको उपयोग करनी है। और आपको ये उपयोग करने के बाद आपको 100% इसका रिजल्ट मिलेगा। जय श्री राधे।